वेलकम इन माय चैनल ए फार्मेसी। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज का जो रिव्यू हम करने जा रहे हैं वो है LXP सिरप। दोस्तों, आज का जो रिव्यू है LXP सिरप का, हम आपको बताएंगे LXP सिरप किस ब्रांड की सिरप है, क्या इसका यूज़ है और डॉक्टर से क्यों प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों, LXP सिरप जो है एक बहुत ही अच्छी सिरप है। ग्लेनमार्क द्वारा ये निर्मित है। वर्तमान प्राइस की बात करें तो ये 107 रुपये की आपको ये बोतल शीशी मिल जाएगी। इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें पैरासीटामोल, फेनिलप्रीन, हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरामाइन, मैलेट और सोडियम सिट्रेट, मेंथोल है। LXP जो सिरप है दोस्तों, जो जनरली इसको जो लेते हैं, जो दिया जाता है वो बच्चों के लिए दिया जाता है जो टैबलेट नहीं खा सकते। $60 ml क्वांटिटी है इसमें सिरप की। दोस्तों, ये सिरप जो है मेनली जो यूज़ होती है वो जो है सर्दी, जुकाम, बुखार अगर किसी बच्चे को है तो दी जाती है। कोल्ड, कफ और बॉडी में पेन, हरारत, इस टाइप के अगर सिम्टम्स होते हैं बच्चे में तो ये दी जाती है। दोस्तों, इसका जो देने का जो तरीका है, आप इसको बच्चे को दे सकते हैं 1 से 5 साल के बच्चे के लिए 5 ml और 5 साल से 10 साल तक के बच्चे के लिए 6 से 7 ml आप दे सकते हैं। दिन में 2 बार आप दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आप डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। जी हाँ, डॉक्टर से तब प्रिस्क्राइब करते हैं जब सर्दी, कोल्ड, कफ में आपका बच्चा ग्रसित होता है। इसके ऊपर ये कंटेनर दिया हुआ है, ये ढक्कन है, इसमें क्वांटिटी भी लिखी हुई है कितनी देनी है बच्चे को। आप क्वांटिटी के हिसाब से दे सकते हैं। दोस्तों, अगर इसके रिजल्ट की बात करें तो इसका मार्केट में जो है काफ़ी नाम है और किसी भी मेडिकल स्टोर्स पर आसानी से मिल जाती है और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। दोस्तों, ये भी एक H शेड्यूल की मेडिसिन है। जी हाँ, H शेड्यूल का मतलब होता है डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन रिक्वायर्ड है। इसको बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ना लें, लेकिन डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद इसको आप अपने घर में रख सकते हैं। जब आपके बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम की शिकायत हो तो आप इसको दिन में 2 बार दे दें। दोस्तों, हमने जो आज रिव्यू किया वो LXP सिरप का किया था। जी हाँ, ये जो LXP सिरप है ये प्लेन में भी आती है। पी का मतलब होता है पैरासीटामोल, ठीक है। एक एलेक्स करके सिरप होती है, वो ओनली खांसी जुकाम के लिए होती है, लेकिन इसमें पैरासीटामोल नहीं होता है। एज पर डॉक्टर रिक्वायर्ड आप ये सिरप ले सकते हैं। ये बहुत अच्छी सिरप है। आजकल वैसे भी सर्दियाँ पड़ रही हैं तो बच्चों को जल्दी ही सर्दी, खांसी की शिकायत हो जाती है, बच्चे ग्रसित हो जाते हैं कफ कोल्ड में, तो आप ये सिरप अपने घर पर एज इमरजेंसी रख सकते हैं। दोस्तों, हम फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, नए मेडिसिन के नए रिव्यू के साथ। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको पहले भी अपनी वीडियो में बताया है कि हमारा मकसद दवाइयों का प्रचार करना नहीं होता है। हमारा मकसद सिर्फ आपको जानकारी देना होता है दवाइयों के बारे में। जो लोग दवाइयों के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं
वो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आगे भी आपको बहुत सारी वीडियो मिलती रहेंगी, आपको नए-नए दवाइयों की जानकारी मिलती रहेगी। दोस्तों, अब हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।